क्या आप जानते हो एक छींक इतना खतरनाक हो सकता है कि आपकी जान भी जा सकती है। एक छींक की स्पीड 100 माइल प्रति घंटा तक पहुंच सकती है, यानी 160 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से भी ज्यादा। आईपीएल के फास्ट बॉलर से भी ये स्पीड ज्यादा है और ये छींक 40,000 से भी ज्यादा ड्रॉपलेट फैला सकती है, जो 8 से 10 मीटर तक उड़ सकते हैं। मतलब एक छींक पूरे रूम को जम्स बम बना देती है। लेकिन सबसे डेंजरस बात, अगर आप छींक रोकने की कोशिश करते हैं मुंह और नाक बंद करके, तो प्रेशर इतना बढ़ जाता है कि आपका गर्दन का ब्लड वेसल फट सकती है या रिब तक टूट सकती है। फिर भी छींक आने पे जो रिलीफ मिलता है वो एंडोर्फिन की वजह से। तो अगली बार छींक आए तो फ्रीली से छींको।